Okay, so today we are going to see the FRS BRS documentation. Project documentation, project explanation. Okay, we see in the PMP. What are the contents in the PMP? Okay, PMP templates. Then BRS, SRS, and FRS. Okay, we seen about what is FRS, what is BRS, what is contained in the SRS. Everything we have seen. Okay. And today we are going to see the project documentation for FRS, SRS. Okay, project explanation. Okay, so take this project IMS and banking project. Okay, so let us see the documentation. First of all, we'll see the FRS documentation of IMS. Okay. So first of all, the bin create a BRS, okay, business requirement specification. So after that BRS, so SRS will be created. Now I am going to show you this one document is what SRS document. Okay, IMS, insurance management system. Okay, requirement specification, software requirement specification for insurance management system. This is what version 1.0 or C, whatever. Okay, so every documentation that is maintain the version, that is very important. This is SRS. Okay, then here contain document ID, version number, date. Okay, prepared by, okay, authorized by, right? And there may be contain the signature, etc. And this document is how many times is changed. Okay, that also keep the history. Okay, because we also developer and tester, we also keep the developer test, keep the all the version, build version history. Also for the beforeing that build, we have the documentation. Okay, once the documentation is confirmed, then we are going to write a code. Okay, developer is going to write a code for that one. Okay, so SRS documentation is very important for the software developers. Okay, so SRS document कैसे बनता है? BRS से बनता है. ओके, बिजनेस एनालिस्ट जो बनाता है बीआरएस डॉक्यूमेंट, उससे एसआरएस डॉक्यूमेंट बनता है. दैट इज व्हाट कंटेंट इन द एसआरएस वी हैव सीन इन द लास्ट क्लास. ओके, सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन, राइट, ऑर्गेनाइजेशन अंडरस्टैंडिंग ऑफ कस्टमर और क्लाइंट, सिस्टम रिक्वायरमेंट, डिपेंडेंसीज, है ना, एक्चुअल डिजाइन और डेवलपमेंट वर्क. ओके, एवरीथिंग दैट इज कम्स अंडर द सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन. सो दिस इज व्हाट वन ऑफ द डॉक्यूमेंट. Okay, so version number V1 something, V1.01A. Okay, this is the date and something, author is written here. Okay, added, deleted, updated, whatever. So this contents is added and description of the change. Initial requirements document. This is the first. And after that, the module is added by the Sridhar. Okay. Then here the description of the change, what has changed, that is available, that is a description has been given here. That is all the modules are identified. Okay, and the next version will become, then again it will discuss. So this is what static testings we can say. If you are checking this documentation, SRS, FRS, that is static testing. Okay, checking the all the FRS documentation or any kind of the documentation. Okay, ये सभी हम documentation check करते हैं तो static technique हो गई है, testing technique. तो एवरी एसआरएस डॉक्यूमेंटेशन दैट हैव द सच टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन. ओके, दैट इज चेंज कंपनी टू कंपनी. ओके, दैट हैविंग द समथिंग, बट दीज आर द बेसिक थिंग्स आर कंपलसरी शुड बी देयर. वर्जन नंबर, डेट, ऑथर, वट एवर. ओके, दैट इज कंपलसरी. देन रिलेटेड डॉक्यूमेंटेशंस. ओके, फॉर दैट वन व्हाट द रिलेटेड डॉक्यूमेंटेशन वी यूज. ओके, रिलेटेड डॉक्यूमेंटेशंस टू क्रिएट आर मेकिंग दिस एसआरएस डॉक्यूमेंटेशन वी रिक्वायर्ड सम डॉक्यूमेंटेशन. ओके, एक डॉक्यूमेंटेशन होना जरूरी है जिसके ऊपर से हम ये एसआरएस बना रहे हैं.
Okay, so this specification should be read in the conjunction with the following documents. Current version of the documents are held in where? In this drive. So this is the shared drive by the company. जब भी हम कंपनी आपको लैपटॉप देती है तो वहाँ पे एक शेयर ड्राइव रहता है. ओके, या फिर आप कंपनी में ऑफिस में काम करते हो तो लैन में रहता है. सो हियर इज वन ड्राइव इन द सी ड्राइव और वॉट एवर एंड दैट फोल्डर दैट कंटेन्स द ऑल द डॉक्यूमेंटेशन. ओके, एक वर्जन रहता है और वहाँ पे सॉरी एक ड्राइव रहता है, वहाँ पे सारे डॉक्यूमेंट्स रहते हैं, तो उससे हम रेफर कर रहे हैं. ओके, सो एस आर एस डॉक्यूमेंट क्रिएट करने के लिए दैट इज टास्क ऑफ द डेवलपर. ओके, तो एस आर एस डॉक्यूमेंट क्रिएट करने के लिए हमको कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत गिरी है. सो दैट इज वॉट रैशनल रोल्स. सो लास्ट क्लास आई हैव डिस्कस विद द UML डायग्राम. ओके, यूनिफाइड मॉडलिंग डायग्राम के बारे में, यूनिफाइड मॉडलिंग लैंग्वेज मीन्स यूनिफाइड मॉडलिंग डायग्राम के बारे में मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, जिसमें क्लास डायग्राम, यूज केस डायग्राम, ये डायग्राम्स आती है. और मैंने उसको उसमें ये बताया था कि ये जो डायग्राम्स है एक सॉफ्टवेयर में बनती है, उस सॉफ्टवेयर का नाम है IBM रैशनल रोज़. ठीक है, IBM रैशनल रोज़. तो उसमें ये सारे डॉक्यूमेंट डायग्राम्स बनते हैं. ठीक है, क्लास डायग्राम, एक्टिविटी डायग्राम, ओके, ये सारे डायग्राम. सो दैट इज वन सोर्स एंड डॉक्यूमेंट नेम इज IMS डिजाइन डॉक्यूमेंट्स. ओके, इंस्टीट्यूट मैनेजमेंट इंश्योरेंस मैनेजमेंट सिस्टम. ओके, इंश्योरेंस मैनेजमेंट सिस्टम डिजाइन डॉक्यूमेंट. सो द कमेंट्स प्रोसेस डायग्राम फॉर द IMS. सो वी चेक दैट डायग्राम्स, अकॉर्डिंग टू डायग्राम यू आर गोइंग टू राइट द SRS. ओके, सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट. सो यूज केस डायग्राम, ओके, एक्टिविटी डायग्राम, क्लास डायग्राम रेफर किया. ठीक है, देन वर्ड डॉक्यूमेंट रेकर किया जिसमें समरी ऑफ IMS था, हाई लेवल समरी ऑफ IMS. देन वर्ड डॉक्यूमेंट फंक्शंस वैलिडेशंस. ओके, कंटेंट्स ऑफ डिटेल फंक्शंस अवेलेबल बाय द स्ट्रक्चर्स एंड यूजर रोल्स क्या क्या रहेंगे, सिस्टम के वैलिडेशंस. ओके, देन वी यूज हियर वन डॉक्यूमेंट UI डिजाइन, यूजर इंटरफेस डिजाइन. ओके, सो यूजर इंटरफेस डिजाइन डॉक्यूमेंट्स भी हमने रेफर किया. ये सारे हमने डॉक्यूमेंट रेफर किया फॉर डिजाइनिंग द SRS. ओके, so now here the contents of SRS, that is what, introduction, existing system, proposed system, requirements and user management. Okay, and there may be content other things also. Okay, ye mai sample bata raha hu. Okay, so the organization ka document kaise hota hai. Okay, so aise type ka documentation hota hai. So in the SRS you can check here. Okay, so SRS is table of content, TOC. You can say it's a TOC, introduction, existing existing system, proposed system and requirement. Okay, user management. These are what chapters are available in the SRS document. Okay, so in the PPT I have already shown, right? This one in the last class already you have shown. See here, this is what a document SRS table of contents. Okay, introduction, existing system, proposed system. Okay, so SRS जो already system available है, ठीक है, और इसमें हम क्या मॉडल ऐड करने वाले हैं वो भी हो सकता है या फिर न्यू सिस्टम के लिए भी है. ठीक है, सो इंट्रोडक्शन दैट इज कंटेंट ऑफ प्रोजेक्ट ओवरव्यू. ओके, देन प्रोजेक्ट ऑब्जेक्टिव एंड ऑटोमेटिकली द पेज नंबर विल बी एडेड हियर. ओके, एग्जिस्टिंग सिस्टम constraint and limitation. Okay, then proposed system, what we are going to develop here. Okay, the requirement is for what. So this is SRS document. Okay, so let us see in the introduction. It will give the project introduction. Okay, insurance management system. So we are going to manage the all the type of insurance. Okay, this is for what our client, we are going to create one project. Developer is responsible for creating this one and tester is responsible for testing this application. Okay, so according to the documentation, tester are going to write that user scenario, okay, test scenario and test cases. So insurance management system is designed keeping in the mind the Indian populations and its need on the insurance segment. Insurance companies providing a different type of insurance coverage with different plans, insured terms value, its suits to all the middle level and high level insurance companies and individual across the country. So ये insurance company insurance management system है इंडिया के लिए है. ओके, तो इंडिया में जितने भी टाइप्स के प्राइवेट गवर्नमेंट जो भी इंश्योरेंस है जो परचेस करते हैं,
ठीक है, उसके लिए हम एक मैनेजमेंट सिस्टम बना रहे हैं। तो जो भी है, कितने भी कहाँ से भी आपने परचेस करो, उसमें एपीआई ऐड करके आपको आपकी इन्वेस्टमेंट पता चलेंगे कितना है क्या है, ठीक है, सब कुछ। ये उनके लिए एक एप्लीकेशन बना रहे हैं, ये इनका फोकस है, ठीक है। सो प्रोजेक्ट ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव ऑफ द प्रोजेक्ट इज टू प्रोवाइड एफिशिएंट एनवायरनमेंट टू रिड्यूस द टाइम एंड मैन पावर ऑफ द इंश्योरेंस कंपनी इन दिस सॉफ्टवेयर सॉल्यूशन बाय परफॉर्मिंग द एक्ट ड्यूटीज इन एन एक्यूरेट एंड परफेक्ट मैनर। तो हमारा जो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि एप्लीकेशन क्यों बनाते हैं हम, लेस डॉक्यूमेंटेशन के लिए, कि आप इंश्योरेंस घर बैठ के भी परचेस कर सकते हो। ओके, तो एक होता है इंश्योरेंस प्रोवाइडर और जो इंश्योरेंस पे करता है आपको, और दूसरा जो होता है कि जिससे हम इंश्योरेंस ले रहे हैं। जैसे अभी पेटीएम मनी है, वहाँ पे हम SBI का भी म्यूचुअल फंड ले सकते हैं। ओके, जैसे एंजल ब्रोकिंग है, उसमें हम कौन से भी कंपनी में इन्वेस्ट कर सकते हैं। ऐसा एक इंस्टीट्यूट मैनेजमेंट इंश्योरेंस मैनेजमेंट सिस्टम है, जिसमें सारे कंपनी के आप, कोई भी कंपनी जिनके टाई अप है उनके, आप यहाँ पे परचेस कर सकते हो। जो कंपनी का आपका इंश्योरेंस अच्छा लगे वो परचेस कर सकते हो और मैनेज कर सकते हो, और आपके पेमेंट डिडक्शन वगैरह मंथली जो भी है वो हो सकता है, और जब आपको क्लेम करना है वो भी हो जाएगा। सो दिस ऑल आर द फैसिलिटीज आर अवेलेबल, दैट इज आवर ऑनलाइन सिस्टम एवरीथिंग। ओके, सो दैट इज फॉर वॉट, टू रिड्यूस द टाइम एंड मैन पावर ऑफ द इंश्योरेंस कंपनी, ठीक है। सो द कंपनी विल कंसिस्टेंटली एंड इफिशियंटली ऑब्जर्विंग द ट्रांजेक्शन डन बाय द एजेंट विदाउट हिज फिजिकल प्रेजेंस विद द एवरी इंश्योर्ड इंडिविजुअल। यहाँ से कंपनी भी चेक करेंगे कि इंडिविजुअल पेमेंट हो रहा है कि नहीं एजेंट के बिना। ओके, ऑनलाइन ट्रांजेक्शन हो रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, विदाउट फिजिकल अपीयरेंस, ठीक है। तो द कंपनी विल बी कंफर्टेबल टू ऑपरेट ईच पॉलिसी बाय सिटिंग एट दिस ऑफिस। दिस इज नीड ऑफ द आवर्स इन द इंश्योरेंस इंडस्ट्री फॉर द ग्लोबल रिवॉल्यूशन। ओके, तो ये सब कुछ हमारे चीजें ऑनलाइन होने वाली है, तो हमारा टाइम मैन पावर सब कुछ रिड्यूस होने वाला है, और इसलिए हम इंश्योरेंस मैनेजमेंट सिस्टम बना रहे हैं कंपनी के लिए। ओके, सो एक कंपनी है जो मैनेजमेंट प्रोवाइड करना चाहती है, और उसमें सारे कंपनी के इंश्योरेंस वाले जो कंपनी, उनसे वो टाइप कर लेंगे। ओके, जैसे फोन पे है, गूगल पे है। ओके, और इन्होंने सभी बैंक के साथ टाइप करके रख दिया है, तो हम कोई भी बैंक का पेमेंट कोई भी ट्रांसफर अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं लाइक दिस वे। ओके, दैट इज वन एप्लीकेशन। सो एग्जिस्टिंग सिस्टम क्या है इसमें, और प्रोपोज सिस्टम क्या कर रहे हैं हम। एग्जिस्टिंग सिस्टम इज सब्जेक्टेड टू द ऑल टाइप्स ऑफ द मैनुअल एरर्स। ओके, दैट कंटेन सम मैनुअल थिंग्स, मींस व्हाट डॉक्यूमेंटेशन एंड एवरीथिंग वी आर टू फिल अप द फॉर्म एंड डॉक्यूमेंटेशन। ओके, सो इट इज इनसफिशियंट इन स्पीडी रिट्राइवल ऑफ द डेटा फ्रॉम द डेटाबेस। ओके, एंड इट इज कंबरसम। ओके, सो कंबरसम मींस इट मे बी द टेक रिलेटेड टू द प्रोसेस। ओके, सो कैन से दिस इज व्हाट, नॉट इजी, कंबरसम मतलब नॉट इजी। सो हेवी यू कैन से हेवी, और यू कैन से बल्की, मीन्स लॉट ऑफ डॉक्यूमेंटेशन। ओके, लॉट ऑफ थिंग्स वी नीड टू डू, राइट, दिस इज व्हाट लिमिटेशंस आर कंस्ट्रेंट। तो एग्जिस्टिंग सिस्टम में मैनुअल एरर भी ज़्यादा आ सकती है। ओके, दैट कंटेन्स द मैनुअल टाइप्स ऑफ एरर। सॉफ्टवेयर में एक्यूरेसी रहती है क्योंकि हम वैल्यू प्रॉपर प्रोवाइड करते हैं, इसलिए, ठीक है। सो इट इज इफिशियंट टू इन स्पीडी रिट्राइवल ऑफ द डेटा फ्रॉम द डेटाबेस। सो एग्जैक्टली जो भी हमारे, अगर 1 लाख इंश्योरेंस हमने लिखे है, उसमें से एक आदि क्लेम करने के लिए आता है, तो हमको 1 लाख पूरे डॉक्यूमेंटेशन चेक करने पड़ते हैं, बराबर। वही अगर हमने डॉक्यूमेंटेशन, इसके अलावा हमने सिस्टम यूज किया, एप्लीकेशन में डाल दिया पूरे डेटा, तो जैसे हम उसका जो नंबर है उसे डाला, बराबर हमको पूरा डेटाबेस से रिट्राइव होकर हमको इंस्टेंट ऑफ सेकंड में हमको उसके पॉलिसी के बारे में इंफॉर्मेशन मिलेंगी। नहीं तो अगर हमको मैन्युअली चेक करना है पूरा, तो पूरा डॉक्यूमेंटेशन चेक करना पड़ेगा, कौन सी पॉलिसी थी उसके, कब निकाली थी, बराबर है। तो दैट्स वाई ये लिमिटेशन है, इसीलिए हमको उसको ऑनलाइन कर रहे हैं, अप्लीकेशन कर रहे हैं। तो उसमें कैसे डेटाबेस में डेटा स्टोर होंगे, हम रिट्राइव इजिली कर सकते हैं, एंड इट इज द कंबर्शन, मीन्स इट्स अ हेवी। ओके, इट्स अ हेवी थिंग, सो दैट्स वाई वी आर गोइंग टू यूज, यू कैन से हेवी वेटली। ओके, जड़ है, मराठी में बोलते जड़। सो दैट इज
the things we take here the more time here. That is in the existing system. Thus, for the above reason, it is clear that the automation of the existing manual system would be immense help to the user. So that's why we required here automation. That is what software. Okay. So early. Yes. Hello. हाँ? कुछ बोल रहे थे आप? नहीं नहीं ओके सो अर्लियर वी स्टार्टेड दैट क्लास उस टाइम पे मैंने बताया था कि व्हाट इज द रिक्वायरमेंट ऑफ द सॉफ्टवेयर ओके दैट इज फॉर व्हाट ऑटोमेशन तो हमने वहाँ पे डिस्कस किया था कि सॉफ्टवेयर की जरूरत क्या है बराबर है हमारे बिजनेस बिना सॉफ्टवेयर के पहले कैसे थे और सॉफ्टवेयर आने के बाद कैसे है okay you can check repeat again okay software is nothing but then automation software is a collection of program and everything okay what is the drawback of the manual process documentation no? time consuming more employee costly and then you can check here the benefits of the software it will reduce the time reduce the human resource it will save the cost okay that's we have already seen so automation is required and software is required for our business that is very important okay So to remove this one, we require the automation means software. So that's why we are creating an application. Okay. So in the proposed system, what they are going to develop? Okay. Searching capabilities. Okay. User friendly. Policy management. Value added service. Okay. Ye requirement hai abhi. Okay. This is the requirement from the client. तो system में overview है ये और इसमें आगे जाके और जो जो चाहिए वो क्लाइंट को जैसा लगे और मॉड्यूल्स वो ऐड कर सकते हैं तो मेन इंपॉर्टेंट सर्चिंग कैपेबिलिटी होनी चाहिए सिस्टम की मतलब जैसे इंश्योरर्स है तो उसमें लिस्ट ऑफ इंश्योरेंस इसके अकाउंट ओके यूनिक आईडी पॉलिसी नंबर सब कुछ और प्रीमियम्स भर रहे कि नहीं सब कुछ ट्रैक होना चाहिए यूजर फ्रेंडली होनी चाहिए ओके यूजर फ्रेंडली मतलब उसको इजीली समझ में आना चाहिए कि हमको सारे इंश्योरेंस दिखने चाहिए उसमें हमको परचेस करना है क्या करना है और इंडियन के हिसाब से रहेंगे क्योंकि ये इंडियन इंश्योरेंस सिस्टम है ओके सो ऑल द रिक्वायरमेंट शुड बी कवर्ड देयर एंड पॉलिसी मैनेजमेंट ठीक है सो जैसे हम एक इंश्योर रहता है इंश्योर और जो इंश्योरेंस लेता है ठीक है और पॉलिसी होल्डर रहता है जैसे मैंने लिया है इंश्योरेंस तो मैं भी पॉलिसी होल्डर रह सकता हूँ या मेरे फैमिली वाले भी रह सकते हैं ओके ये पॉलिसी होल्डर और उनके कवर में फैमिली भी कवर होती है इंश्योरेंस में ठीक है तो वैसे टाइप के इंश्योरेंस होना तो ये सब कुछ वहाँ पे जो भी रिक्वायरमेंट है उनके हिसाब से यहाँ पे रहते हैं तो समटाइम देर इज अ एजेंट आल्सो ओके एजेंट के थ्रू भी हम ऑनलाइन निकालते हैं ठीक है वो भी ऑनलाइन इज करते हैं एजेंट के थ्रू सो दे हैव इन द समथिंग कमीशन विल बी कैलकुलेटेड ऑटोमेटिकली फॉर एग्जाम्पल एल आई सी किसी से निकाला तो एजेंट के वो भी ऑनलाइन ही करता है प्रोसीजर सब ऑनलाइन होते हैं लेकिन उसकी एजेंट आईडी क्रिएट हो जाती है ठीक है और पर्सनली भी हम निकाल सकते हैं उसके लिए भी अवेलेबल है वेरिफिकेशन फिर एजेंट पे साइन चाहिए सो जैसा उनका रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से हमको सिर्फ टेस्ट चेक सिस्टम चेक करने के एज पर द रिक्वायरमेंट हो रही कि नहीं ठीक है देन वैल्यू एडेड सर्विसेज सो एनी एडिशनल सर्विसेज दैट कैन बी एड ओके दैट इज प्रोवाइड good number of value added services in comparison to the normal insurance service so achhi service provide karo kuch additional benefit jo market mein chal raha hai usse alawa kuch de sakte hain insurer can check his policy details and give the instruction to the company for the further any change in the address or nominee okay so you can say that is what value added kuch update karna hai kuch karna hai then need for the proposed system okay time saving consistency insurance done time saving okay easy settlement for the claims debt case or loss in the insured तो हमारी application online होने के कारण कैसा कि easily हम track कर सकते हैं और कुछ हो जाता है तो हम easily claim कर सकते हैं through the online okay so इसलिए online रहा तो अच्छा रहता है so automation means what कि इसी में सब कुछ automation हो रहा है advantages of the speed and accuracy so जैसे हम कुछ unique IDs डालेंगे तो ईजिली हम ट्रैक कर सकते हैं हमारे पॉलिसी डिटेल्स एवरीथिंग ओके तो दैट इज फास्टर एंड एक्यूरेट
Then requirements. Okay, so the requirements you can check here. That is very important. Okay, so what is the requirement? IMS system, basically IMS supports only for the life insurance. So now you can check here, this is only for the life insurance. ठीक है, तो लाइफ इंश्योरेंस और कौन सा रहता है इंश्योरेंस? दिस इज फॉर द लाइफ इंश्योरेंस एंड मेडिकल इंश्योरेंस. ठीक है, सो दिस इज ओनली सपोर्ट ऑफ लाइफ इंश्योरेंस, नॉट ऑफ मेडिकल इंश्योरेंस. ठीक है, ये लाइफ इंश्योरेंस के लिए है. सो इट हैज अ टू फोर मॉड्यूल्स. देखो, सीईओ मतलब एडमिन मैनेजर एजेंट एंड कस्टमर. ठीक है, ये चार मॉड्यूल्स रहने वाले हैं. सो हर एक की लॉगिन रहेंगी और हर एक के फीचर्स रहेंगे, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेंगी. तो डिस्क्रिप्शन ऑफ द सर्विसेज एंड रोल्स, लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर में लाइफ इंश्योरेंस कैसे रहती है, तो उसके बारे में आपको डोमेन नॉलेज जाना जरूरी होना चाहिए. इंश्योरेंस कंपनी मतलब इंश्योरर. ओके, कुछ टर्मिनोलॉजी रहती है. लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी इज कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन द इंडिविजुअल एज वेल एज इंश्योर्ड. ओके, एक पर्सन है और ये इंश्योर्ड पॉलिसी देता है. ठीक है, तो इसका जो कॉन्ट्रैक्ट है, ये हमारा पर मंथ कुछ पे करता है, फिर अगर उसको कुछ हो जाता है तो उसका जो रिटर्न है उनको मिलेगा. ठीक है, इसको कुछ होता है तो उसके फैमिली को कुछ मिलेगा. ठीक है, लाइफ इंश्योरेंस की फैमिली है, लाइफ इंश्योरेंस की स्कीम है ये. ठीक है, तो इंश्योर्ड वो करता है, तो इंश्योर्ड मतलब कंपनी जो उनको पे करता है. ओके, सो जिसके भी नॉमिनीज किए, सो सम ऑफ मनी ऑन द हैपनिंग ऑफ द इवेंट और मैच्योरिटी. एक तो मैं पूरी पूरी मैच्योरिटी होने के बाद लोग मिल देते हैं, या फिर कुछ इवेंट हैपन हो गया, कुछ लाइफ में इंसिडेंस हो गया, तो उस टाइम पे होती है. सो ऑल्सो दे हैविंग द सम एक्सपायरी और द डेट ऑफ द इंश्योर बिफोर द एक्सपायरी डेट, मैच्योरिटी पॉलिसी एज पर द टर्म्स. ये कुछ इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस के सेक्टर में टर्म्स यूज करते हैं. ओके, सो दैट इज वॉट वन सिंपल एग्जाम्पल. सो अगर किसी पर्सन ने इंश्योरेंस पॉलिसी ली है और उसके नॉमिनीज उसकी वाइफ या फिर फैमिली है, द बेनिफिशियर ऑन द डेट, जो बेनिफिशियर है मतलब जिनके नाम की पॉलिसी, अगर वो डेट होता है ड्यूरिंग द इंश्योरेंस पीरियड, तो ऑन द डेट ऑफ हिज पर्सन हिज नॉमिनी गेट्स द ऑल द अमाउंट विथ मैच्योरिटी. ठीक है, इंश्योरेंस पॉलिसी और इंश्योर. तो अगर 15 साल की है, तो अगर 10 साल में कुछ हो जाता है तो अगर उसके बेनिफिट मिल जाते हैं और आपकी पॉलिसी कंटिन्यू चालू रहेगी. ठीक है, उसमें बहुत सारे रहते हैं, वो सब क्लाइंट प्रोवाइड करेंगे डेटा. ठीक है, कैसा क्या करना है. सो देयर आर मेनी वेरिएंट ऑफ द लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी, सम पॉलिसीज आर सपोर्टेड बाय द आईएमएस. तो लाइफ इंश्योरेंस के बहुत सारे पॉलिसीज है. तो हमारा जो एप्लीकेशन है आईएमएस, उसमें हमारे पास कौन सी पॉलिसी रहने वाली है वो लिखे है यहाँ पे. पर्सनल लाइफ इंश्योरेंस प्लान रहेगा, स्वतंत्र भारतीय पॉलिसी रहेंगी और आजाद भारतीय पॉलिसी रहेंगी. ओके, सो दैट इज सैम्पल, ऐसे कुछ पॉलिसी रहने वाले हैं यहाँ पे. ठीक है, हर एक का कुछ पॉलिसी डिटेल्स है, ये कब क्या होगा, कब बेनिफिट मिलेंगे, ये सब कुछ यहाँ पे एक लिख के है. ठीक है, ये 3 पॉलिसी हमारे इसमें हो जाएंगे, और कभी कभी नए नए मॉडल आएंगे तो ऐड भी हो जाएंगे. सो व्हाट इज दिस पॉलिसी कवर्ड, दिस पॉलिसी हमारे सिर्फ 18 से 50 साल के लिए है. हु इज हेल्थ एंड एज इज लिमिट दिस वन, वही पॉलिसी होल्डर मतलब वो परचेस कर सकता है 18 से 50 के एज के अंदर, एनी इंडियन सिटीजन. ओके, देन द डॉक्यूमेंट्स आर रिक्वायर्ड फॉर अप्लाइंग दिस पॉलिसी. ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं तो फोटो, पैन कार्ड, प्रूफ ऑफ एड्रेस, मेडिकल सर्टिफिकेशन एंड इनकम टैक्स रिटर्न फ्रॉम द 2 ईयर्स एंड बैंक स्टेटमेंट. ओके, मोर देन दिस डॉक्यूमेंटेशन ऑल्सो रिक्वायर्ड. ओके, हो सकते हैं इसके ज़्यादा या इससे कम भी लग सकते हैं. हु कैन टेक दिस पॉलिसी, द हुज एज लिमिट इज अप टू द 50 ईयर्स. ओके, देन टाइप्स ऑफ क्लेम, क्लेम कैसे हो सकते हैं, दैट इज डेट क्लेम. दो ही टाइप के क्लेम्स है यहाँ पे, एक है डेट क्लेम और दूसरा है मैच्योरिटी क्लेम. डेट क्लेम मतलब कैसा था कि इन केस अगर पॉलिसी होल्डर को कुछ होता है तो मिलता है क्लेम, या फिर अगर कुछ नहीं हुआ 15 या 20 साल के पॉलिसी तक, तो एक्चुअली एट द टाइम ऑफ मैच्योरिटी इट विल गिव्स. ओके, सो ये मैच्योरिटी सेटल होती है. द पर्सन लीगली एंटाइटल्ड टू रिसीव द पॉलिसी नॉमिनीज शुड गिव द इंटीमेशन ऑफ द डेट पॉलिसी होल्डर टू टू द सर्चिंग सर्विंग सर्विंग द सर्विसिंग ब्रांच. ओके, तो जिसका डेट हो गया तो इन्फॉर्म करना पड़ेगा, डेट सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, जो भी रिलेटेड डॉक्यूमेंट है वो देना पड़ेगा, और उसके नॉमिनीज के अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएंगे. मैच्योरिटी क्लेम, इट इज आवर एंडेवर टू सेटल योर मैच्योरिटी क्लेम ऑन और बिफोर ड्यू डेट.
ओके, तो हम कभी मैच्योरिटी क्लेम कर सकते हैं, तो ऑन और बिफोर भी ड्यू डेट कर सकते हैं कि मैच्योरिटी है तो. सो द सर्विसिंग ब्रांच यूजुअली सेंड द मैच्योरिटी क्लेम इंटीमेशंस टू द मंथ 2 months इन एडवांस. ओके, जब मैच्योर होने के पहले 2 months एडवांस में सेंड कर सकते हैं. सो व्हाट आर द डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड फॉर द बाय द इंश्योरर फॉर प्रोसेसिंग द क्लेम. ओके, तो इंश्योर मतलब जो कंपनी है जो पेमेंट देने वाली है. ओके, इंश्योरेंस पॉलिसी, तो उनके लिए कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए क्लेम करने के लिए? डेथ सर्टिफिकेट होना, ओरिजिनल पॉलिसी सर्टिफिकेट होना, और रिलेशनल प्रूफ होना जिसका नॉमिनी के साथ है. नॉमिनेशन में है वो भी नहीं है तो उनके कुछ रिलेटिव है या उनका रिलेटिव का प्रूफ दिखाना पड़ेगा. ओके, सो व्हाट इज द प्रीमियम कैलकुलेशन कैसे करेंगे? बेसिकली दिस प्रीमियम अमाउंट विल बी डिसाइडेड बेस्ड ऑन द टू फैक्टर दैट आर द इंश्योर्ड अमाउंट एंड टाइप ऑफ पॉलिसी. तो जैसी पॉलिसी है उसके हिसाब से और इंश्योर्ड अमाउंट आप कितना पे कर रहे हो उसके हिसाब से उसका प्रीमियम रहेगा. टाइप्स ऑफ पॉलिसी सपोर्टेड बाय द इंश्योरेंस कंपनी, दैट इज ईयरली प्रीमियम, हाफ ईयरली एंड क्वार्टरली, और मंथली भी रह सकता है. ओके, सो ईयरली है जैसे 10 लाख. ओके, 10 लाख, और यहाँ पे जो एज है दैट इज 20 to 18. ओके, एंड दैट इज डिवाइडेड. ओके, जो एज ग्रुप है तो आपको ईयरली अगर 10 लाख की अगर आप निकाल रहे हो पॉलिसी, तो 31,000 रुपये ईयरली आपको लगेंगे. ओके, सो दिस इज फॉरवर्ड 32 ईयर्स. ओके, अगर आप 18 to 15 ईयर के रेंज में अभी निकाले, सो 10 साल 10 लाख की पॉलिसी निकाली है 32 ईयर्स के लिए, तो आपका प्रीमियम रहेगा पर ईयर इतना. ओके, हाफ ईयरली प्रीमियम, ठीक है, तो उसका हाफ डिवाइड बाय 2 तो इतना. ठीक है, सो ये 10 लाख की पॉलिसी के लिए, और 5% बेनिफिट बोनस समथिंग, एंड क्वार्टरली है तो इतना रहेगा डिवाइडेड बाय 2. ओके, सो लाइक दिस वे दैट इज कैलकुलेशन. सो एज अ टेस्टर, अब ये डेवलपर के लिए डॉक्यूमेंट है तो एज अ डेवलपर वो प्रॉपरली कोडिंग करेगा, उसके हिसाब से कैलकुलेशन करेगा. सो बोनस अमाउंट कैसे कैलकुलेट करेगा? ओके, टोटल इंश्योर्ड अमाउंट इज इक्वल टू अप्लाइड इंश्योरेंस अमाउंट प्लस बोनस. ओके, ऐसे वो कैलकुलेट करेंगे. सो हियर यूजर मैनेजमेंट. ओके, तो यूजर मैनेजमेंट कैपेबिलिटी टू प्रोवाइड अ यूजर प्रिविलेज द रोल्स. ओके, इसके कौन से क्या क्या रोल्स रहेंगे, ठीक है, ये यहाँ पे डिस्क्राइब करेंगे, दैट इज एसआरएस में यही डॉक्यूमेंट. ओके, सो दिस डॉक्यूमेंट इज फॉर व्हाट? डेवलपर, इंश्योरेंस मैनेजमेंट सिस्टम, दिस इज सैंपल डॉक्यूमेंट फॉर द डेवलपर. ओके, तो ये ऐसा डॉक्यूमेंट रहता है एसआरएस. देन वी कैन चेक हियर द एफआरएस डॉक्यूमेंटेशन. ओके, एफआरएस, सो दिस डॉक्यूमेंट यूजली वी यूज. ओके, तो उसमें डायग्राम्स नहीं थे ना, तो उसमें डायग्राम्स भी रहते हैं, तो उसके लिए मैं एक दूसरा डॉक्यूमेंट दिखाता हूँ. ओके, ठीक है, ये बाद में दिखाऊंगा आपको. तो इंश्योरेंस मैनेजमेंट सिस्टम, तो आप ये प्रोजेक्ट डाल सकते हो अपने रिज्यूमे में, कोई प्रॉब्लम नहीं है. ओके, तो आपको जो टेस्ट केसेस, टेस्ट सिनारियो है, आप गूगल करके आप निकाल सकते हो उसमें, या फिर ओपन कार्ड डाले, मतलब क्या बोलते हैं हम, ये वाला डाले कौन सा, इसके टेस्ट केसेस, टेस्ट सिनारियो में लेने वाला हूँ, ऑनलाइन शॉपिंग वाला. ठीक है, ऑनलाइन शॉपिंग का मैं टेस्ट केसेस, टेस्ट सिनारियो सब ले लूँगा. लॉग इन रजिस्ट्रेशन तो भी आप कर सकते हो. ओके, इंश्योरेंस मैनेजमेंट सिस्टम इंडिया के लिए अलग रहती है, फॉरेन के लिए अलग होती है. सो यहाँ पे कुछ नहीं, सारे इंश्योरेंस के टाइप से आप ये मैनेज कर रहे हैं पूरे पॉलिसी, जो उसके अंदर पॉलिसी से वो. ओके, सो द डोमेन नॉलेज इज रिक्वायर्ड, दैट्स इट. द फंक्शनल स्पेसिफिकेशन डॉक्यूमेंटेशन कैसा होता है? ओके, सो जनरली वी टेस्टर रेफर दिस डॉक्यूमेंट. ओके, टेस्टर इज रेफर दिस डॉक्यूमेंट फॉर डूइंग द फंक्शनल टाइप ऑफ टेस्टिंग. सो एफ आर एस डॉक्यूमेंट दैट इज कंटेन द इंट्रोडक्शन स्कोप रिक्वायरमेंट्स. ओके, सो दिस इज वॉट रिक्वायरमेंट, अवर प्रोजेक्ट रिक्वायरमेंट.
हमारा इंश्योरेंस मैनेजमेंट सिस्टम में क्या रिक्वायरमेंट है, ओके, दैट इज एवरीथिंग इज कंटेंट हियर, ओके. सो लॉगिन पेज इज रिक्वायर्ड, एडमिन होम पेज इज रिक्वायर्ड, एंड वैलिडेशंस, एवरीथिंग वैलिडेशंस आर डिजाइन हियर, ओके. तो सब डॉक्यूमेंटेशन में अवेलेबल रहता है, उसके डॉक्यूमेंटेशन के हिसाब से हम फंक्शनल टेस्टिंग करते हैं, ठीक है. सो इंट्रोडक्शन इज व्हाट फॉर व्हाट आवर IMS इंश्योरेंस मैनेजमेंट सिस्टम, ओके. हाउ वी आर गोइंग टू ब्राउज हियर, सो दीज आर द फंक्शनल स्पेसिफिकेशन फॉर इंश्योरेंस मैनेजमेंट सिस्टम. This involves the browsing to the insurance management system. Okay, how we are going to browse? So home page compulsory, then admin page, admin home. Okay, that is required. Okay, browsing the insurance management system that contains the home page, admin page. Okay, branch manager, then agent. Okay, then customer login and displaying the appropriate page according to the role. ओके, अकॉर्डिंग टू द रोल, एडमिन का एडमिन पेज, कस्टमर का कस्टमर पेज, ब्रांच मैनेजर का ब्रांच मैनेजर पेज, ऐसा डिस्प्ले होना चाहिए. तो जब हमारे पास ये डॉक्यूमेंट रहता है, इसके हिसाब से हम टेस्ट सिनेरियो और टेस्ट केसेस लिखते हैं, ठीक है. एफआरएस डॉक्यूमेंटेशन और बाकी के प्रोजेक्ट के डॉक्यूमेंटेशन के बेस से हम टेस्ट केसेस और टेस्ट सिनेरियो लिखते हैं, ओके. तो एप्लीकेशन कंप्लीट होने के पहले हमको ये सब लिखना पड़ता है, तैयार करना पड़ता है, टेस्ट केसेस, टेस्ट सिनेरियो, तो ये डॉक्यूमेंट चेक करके, ठीक है. सो स्कोप क्या है डॉक्यूमेंट का, सो दैट इज व्हाट दैट कंसिस्ट ऑफ द डिटेल्स फंक्शनल रिक्वायरमेंट, ओके. सो द डॉक्यूमेंट डिस्क्राइब द डिटेल्स द फंक्शनल रिक्वायरमेंट फॉर द इंश्योरेंस मैनेजमेंट सिस्टम. There may be implied required that may be derived from the this requirement and not document herein. So additional requirement may be added in the future during the design phase. So as to more fully specify the system or to more completely depend this system. Okay. So future में हम add भी कर सकते हैं functional requirement changes होती रहेंगी. Okay. The requirement is what? Okay, so what is the requirement? Insurance management system login page is requirement. So now we are going to discuss, okay, what is the requirement for this insurance management system that is required. Home page means login page, okay. So now the login page should be available, and this page will have the field like user ID and password. Okay, do field honi chahiye, kaun se, user ID and password, ye do field honi chahiye, okay. Then the following details are the input to the program, ठीक है. फॉलोइंग डिटेल्स आर द इनपुट टू द प्रोग्राम. तो जैसे वैलिड सीईओ यूजर आईडी, ओके, एंड पासवर्ड, एंड क्लिकिंग ऑन लॉगिन बटन विल टेक द टेक अस टू द रिस्पेक्टिव एडमिन होम पेज, ओके. जब हम इसमें यूजर आईडी और पासवर्ड में सीईओ का या फिर एडमिन लॉगिन या फिर सीईओ लॉगिन करेंगे, जिसमें हम वैलिड यूजर आईडी और वैलिड पासवर्ड डालेंगे, तो वो लॉगिन होम पेज में जाना चाहिए, रिस्पेक्टिव मींस उसी का ही, दैट इज एडमिन होम पेज. सो दिस इज व्हाट पॉजिटिव टेस्ट केस, ठीक है. सो अकॉर्डिंग टू द एफआरएस वी आर गोइंग टू राइट द टेस्ट केसेस, ओके, टेस्ट सिनेरियो एंड टेस्ट केस. सो यू कैन चेक हियर द टेस्ट सिनेरियो वैलिडेटिंग द लॉगिन पेज, दिस इज योर टेस्ट सिनेरियो, ओके. व्हाट इज योर टेस्ट सिनेरियो, वैलिडेटिंग द लॉगिन पेज, ओके, एंड हियर यू कैन राइट दिस टेस्ट केसेस. सो देन नेक्स्ट वन इज branch manager, valid user, valid branch manager, user ID, password, and clicking on the login button, okay, will take us to the respective branch manager homepage. So ऐसे आपके पास FRS documentation रहेंगे कोई भी project के, जो company जिस project पे काम कर रहे हैं, okay. So everything is available in the shared drive, ठीक है, सब documentation available रहेगा. Again there will be the agent login. So हमारे पास चार मॉड्यूल है, CEO मतलब एडमिन लॉगिन है, ब्रांच मैनेजर लॉगिन है, यूजर एजेंट लॉगिन है और कस्टमर लॉगिन है, ओके. सो दिस इज व्हाट फंक्शनल. देन UI डायग्राम्स बना देते हैं, यूजर इंटरफेस डायग्राम, उसमें आपको ऐसा दिखेगा, ओके, ऐसा लॉगिन फॉर्म दिखेगा, ठीक है, यूजर इंटरफेस डायग्राम में डिजाइन होगा फिर ऐसे स्टैटिकली, ओके. Then valid customer user ID,
Okay, that is forward customer, and click on the login button. So it will take us to the respective customer homepage. Okay, then there is a one button that is required, reset button, to clear the all the field login page. Okay, this is our requirement. This is functional requirement. Okay, क्या बोल रहा है कि वैलिड यूजर ने पासवर्ड डाला है और लॉगिन पे क्लिक किया है, एडमिन का डाला था, एडमिन के होम पेज पे जाना चाहिए. अगर आपने डाला एडमिन का और आपको दिखा रहा है कस्टमर का, दैट इज बग. ओके, सीईओ के या फिर एडमिन के आपने यूजर आईडी पासवर्ड डाले है वैलिड, तो एडमिन का पेज दिखना चाहिए. ब्रांच मैनेजर का डाला तो पर्टिकुलर ब्रांच मैनेजर का दिखना चाहिए. एजेंट का डाला तो एजेंट का ही होम पेज दिखना चाहिए. कस्टमर का डाला तो वही पर्टिकुलर कस्टमर का दिखना चाहिए. नहीं तो मैंने डाला किसी और का और दिख रहा किसी और कस्टमर का, दैट इज बग. Okay, reset button to clear the everything. This is our functional requirement. Okay, next, insurance management system admin homepage. Okay, admin homepage. Okay, so admin homepage, that is what branch. Okay, so here is the branch admin home, admin ne login kiya. So suppose there is a branch. So this page will have the link like a branch. Okay, so जैसे admin का login किया, like admin का login होने के बाद branch नाम की भी link होनी चाहिए. ठीक है, so ये हो गया admin का home page, and there may be contain the one link that is known as branch. Okay, एक link होनी चाहिए branch. So everything is declared. Okay, this page will have the links like a branch registration, branch modification and branch deletion. इसमें ब्रांच पे ये भी लिंक होनी चाहिए. ओके, सो एडमिन होम पेज जाने के बाद उसको ब्रांच दिखेगा. ब्रांच में भी आपको एडमिन पे ब्रांच रजिस्ट्रेशन, ब्रांच मॉडिफिकेशन एंड ब्रांच डिलीशन भी ऑप्शन दिखनी चाहिए. ठीक है, देन व्हाट आर द इनपुट इज रिक्वायर्ड, क्लिकिंग ऑन द ब्रांच रजिस्ट्रेशन, तो लिंक कहाँ पे लेके जाना चाहिए, एड ब्रांच डिटेल पेज पे लेके जाना चाहिए. जब आप ब्रांच रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो एड ब्रांच डिटेल्स पर लेके जाना चाहिए. दिस इज व्हाट बिल्ड वेरिफिकेशन स्मोक टेस्टिंग. ठीक है, ऑल द लिंक्स आर वर्किंग प्रॉपरली और नॉट. ठीक है, इंटीग्रेशन आल्सो, बिल्ड वेरिफिकेशन, इंटीग्रेशन, स्मोक टेस्टिंग, लिंक्स चेक कर रहे हैं. ब्रांच सिलेक्शन पे क्लिक करें तो ऐड ब्रांच डिटेल्स का पेज शो होना चाहिए. ओके, एंड दैट ब्रांच ऐड ब्रांच डिटेल्स पेज. ओके, नाउ यू आर इन द एड ब्रांच डिटेल पेज. उसमें क्या फील्ड्स होने चाहिए देखो. फर्स्ट ऑफ ऑल फील्ड्स आर मैंडेटरी, दिस इज फंक्शनल रिक्वायरमेंट. तो आपके एक टेस्ट केसेस बन गई. ओके, सो ऑल मैंडेटरी फील्ड, पूरे फील्ड मैंडेटरी होनी चाहिए. अगर आप कुछ भी नहीं डालेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे, दिस इज निगेटिव टेस्टिंग. ओके, वो भी मतलब हर हर टेस्ट केस को दो सिनारियो रहते हैं, एक पॉजिटिव एक निगेटिव. ठीक है, होगा या फिर ऐसा नहीं होगा. ठीक है, सो देयर इज अ टेस्ट केस, वी हैव टू राइट हियर ऑल मस्ट, ऑल फील्ड्स आर द मैंडेटरी. ठीक है, ये चेक करना. अगर आपने चार फील्ड है और पांच फील्ड डाल दिया और सबमिट पे क्लिक किया, उसने एक्सेप्ट किया, दैट इज अ बग. ठीक है, क्योंकि आपने पांच फील्ड में से चार फील्ड डाल दिया और उसने एक्सेप्ट कर लिया, दैट इज अ बग. बट पांचवी फील्ड बिना लेके उसने ले लिया, तो वो भी नहीं लेना चाहिए, है ना. सब जब तक आप पूरा डेटा नहीं डालते पूरे फील्ड में, तब तक वो आगे नहीं जाना चाहिए. ओके, सो यू हैव टू राइट द टेस्ट केसेस फॉर दिस वन आल्सो. All fields are mandatory, so that is very easy. If you having the functional requirement, you can easily write a test cases. Okay, branch name accept for 215 alphanumeric values. Now, okay, जैसे admin ने login किया, admin को home page दिखा, उसको branch दिखा है, branch में ये तीन login दिख रहे हैं, branch registration, branch modification and branch deletion. अब वो एक branch add करना चाहता है नागपुर का, तो जैसे branch registration पे क्लिक किया, तो ये होना चाहिए. एड ब्रांच डिटेल शो होना चाहिए. ठीक है, ये पेज डिस्प्ले होना चाहिए और इस पेज में ये फील्ड्स आने चाहिए. सो जैसे ब्रांच नेम ओनली एक्सेप्ट फॉर टू 15 अल्फा न्यूमेरिक वैल्यू. सो दिस इज व्हाट बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस, दिस इज द मेथडोलॉजी, टेस्टिंग मेथडोलॉजी. ओके, वी यूज योर फंक्शनल टेस्टिंग मेथडोलॉजी, दैट इज व्हाट बाउंड्री वैल्यू एनालिसिस. ओके, सो चार के नीचे नहीं और 15 के ऊपर नहीं. ठीक है, सो दैट शुड बी द अल्फा न्यूमेरिक वैल्यू. No special character should be accepted. Okay, only alphanumeric. मतलब small a to small z, capital A to capital Z and 0 to 1. ठीक है,
आप यहाँ पे अगर ब्रांच नेम लिखेंगे नागपुर _1, दैट शुड नॉट बी एक्सेप्टेबल। ओके, अंडरस्कोर नहीं आना चाहिए, अल्फा न्यूमेरिक वैल्यू। ओके, नो स्पेशल कैरेक्टर शुड बी देयर, डॉट वॉट कुछ नहीं आना चाहिए। सो यू हैव टू राइट द सो मेनी टेस्ट केसेस फॉर दिस वन। ओके, यू कैन राइट 4 to 5 टेस्ट केसेस। लोकेशन एक्सेप्ट 3 to 15 अल्फा न्यूमेरिक वैल्यूज। ठीक है, स्टेट एक्सेप्ट 12 to 15 अल्फा न्यूमेरिक वैल्यूज। ओके, फोन नंबर मस्ट बी न्यूमेरिक एंड लेंथ इज 10 डिजिट। ओके, सो हियर अल्फा न्यूमेरिक, सो वी कैन रिमूव दिस न्यूमेरिक। ओके, ओनली द अल्फाबेटिक। ओके, वी यूज द अल्फाबेटिक ओनली, के वो नंबर्स यूज नहीं करते कोई। ओके, सो एवरीथिंग इज डिस्क्राइब, सब डिस्क्राइब करके रहता है, एवरीथिंग इज डिस्क्राइब। ओके, देन क्लिकिंग द ब्रांच मॉडिफिकेशन लिंक दूसरी ब्रांच के लिए, दैट इज फॉर व्हाट, ब्रांच मॉडिफिकेशन। ठीक है, ब्रांच मॉडिफिकेशन, ब्रांच रजिस्ट्रेशन पे क्लिक होने के बाद ये हमारे मैंडेटरी है, रिक्वायरमेंट है ये। ठीक है, एज अ टेस्टर वी रेफर दिस वन, दिस इज अकॉर्डिंग टू टेस्ट, अकॉर्डिंग टू दिस वन वी आर गोइंग टू टेस्ट द एप्लीकेशन। ये हमारी फॉलो हो रही कि नहीं सब कुछ। ओके, सो नाउ वी कैन से द वी आर फॉलोइंग, सो वी आर गोइंग टू टेस्ट द एप्लीकेशन अकॉर्डिंग टू द क्लाइंट रिक्वायरमेंट। ठीक है, अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट, वेदर द रिक्वायरमेंट इज फुलफिल और नॉट, ब्रांच नेम 4 to 15 ही होना चाहिए, हो रहा है क्या? ओके, सो देन इज पास। ओके, अकॉर्डिंग टू द क्लाइंट रिक्वायरमेंट, देखो इसके रिक्वायरमेंट अगर हमारा आउटपुट आ रहा है तो हम बोलेंगे कि हमारी टेस्टिंग पास हुई है। ओके, सो टेस्ट द एप्लीकेशन, टेस्टिंग मीन्स टेस्ट द एप्लीकेशन अकॉर्डिंग टू द क्लाइंट रिक्वायरमेंट। ओके, दिस इज अबाउट क्लाइंट रिक्वायरमेंट, वेदर द सिस्टम इज वर्किंग एज पर द क्लाइंट रिक्वायरमेंट और नॉट, दिस इज अवर टेस्टिंग। ओके, वेदर द सिस्टम इज वर्किंग एज पर द क्लाइंट रिक्वायरमेंट और नॉट, सो क्लाइंट ऑल्सो गिव द रिक्वायरमेंट, अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट वी विल चेक दैट। सो नाउ आफ्टर क्लिकिंग द ब्रांच मॉडिफिकेशन, ठीक है, ब्रांच मॉडिफिकेशन के बाद क्लिक होने के बाद उसका पेज दिखना चाहिए। ओके, ब्रांच मॉडिफिकेशन, जैसे अभी मान ली कि हमने एक ब्रांच ऐड कर दी है, उसको हमको मॉडिफाई करना है, नाम चेंज करना है। सो इन दिस पेज व्हाट टू बी डिस्प्ले, ऑल फील्ड्स आर मैंडेटरी, ब्रांच नेम एक्सेप्ट दिस वन। ओके, देन लोकेशन एक्सेप्ट, लोकेशन फील्ड होनी चाहिए, स्टेट फील्ड होनी चाहिए और मोबाइल नंबर फील्ड होनी चाहिए। इसमें आप जो भी हमने अभी डाला है उसको ओपन किया है, उस पर हम मॉडिफाई कर सकते हैं। ओके, रीनेम करके कुछ भी हो सकते हैं, तो हमारा एक्सपेक्टेड क्या आना चाहिए, जो भी हमने यहाँ पे मॉडिफाई किया वो अपडेट होना चाहिए, दिस इज आवर एक्सपेक्टेड। ठीक है, जो भी हमने यहाँ पे डाले हैं और सबमिट बटन क्लिक होने के बाद वो अपडेट होना चाहिए। ठीक है, अकॉर्डिंग टू दिस वन यू कैन राइट अवर द टेस्ट केसेस। उसके बाद है कि ब्रांच डिलेशन, जैसे आप डिलीट पे क्लिक करेंगे तो ब्रांच शुड बी डिलीटेड। ओके, ब्रांच डिलेशन, सो ब्रांच कौन सी डिलीट कर सकते हो, जो एग्जिस्टिंग है, जो ऑलरेडी अवेलेबल है, ब्रांच एडेड है उसी को हम डिलीट कर सकते हैं। सो जैसे हम उस पर क्लिक करेंगे तो ब्रांच डिलीट होनी चाहिए। ठीक है, और उसमें से डिलीट होनी चाहिए, दिस इज अवर फंक्शनल रिक्वायरमेंट। डिलीट करने का डिलीट नहीं हो रही तो फेल हो गई। ओके, सो दिस टाइप ऑफ फंक्शनल रिक्वायरमेंट ऑलरेडी गिवन बाय द आवर कंपनी ऑर्गेनाइजेशन। ओके, ऑल दिस थिंग इज अवेलेबल, नाउ अकॉर्डिंग टू द आवर रिक्वायरमेंट यू कैन राइट द टेस्ट केसेस। सो दिस इज योर टास्क टू क्रिएट द राइटिंग द टेस्ट केसेस ऑफ दिस सिनेरियो। ठीक है, अकॉर्डिंग टू दिस डॉक्यूमेंट। ओके, ये आपके टास्क हो गए हैं। देन पॉलिसीज डिटेल्स, ओके, वी आर इन द एडमिन लॉग इन होम पेज, अभी हम एडमिन के अंदर पेज है, एडमिन के अंदर हमने ब्रांच के बारे में एक्सप्लोर किया, अभी हम पॉलिसीज के बारे में एक्सप्लोर करेंगे। ठीक है, एडमिन के अंदर ही है हम, और पॉलिसीज, सो पॉलिसीज का जिसमें क्या क्या लिंक्स दिखनी चाहिए, सो पॉलिसी रजिस्ट्रेशन होना चाहिए और पॉलिसी मॉडिफिकेशन होनी चाहिए, ये दो लिंक वहाँ पे अपेयर होनी चाहिए। सो पॉलिसी रजिस्ट्रेशन एंड पॉलिसी मॉडिफिकेशन, तो यहाँ पे कुछ पॉलिसी ऐड कर सकते हैं कौन, एडमिन। ओके, मतलब ओनर सीईओ, ही कैन ऐड न्यू न्यू पॉलिसीज। ओके, एंड ही कैन आल्सो मॉडिफाई द पॉलिसीज। ठीक है, जो भी पॉलिसीज के नॉर्म्स है वो चेंज हो गए तो हम उसमें ऐड मॉडिफाइड कर सकते हैं। ओके, दिस अथॉरिटी इज नॉट अवेलेबल फॉर द एजेंट एंड कस्टमर। ओके, ओनली एडमिन हैव द सच टाइप ऑफ रोल्स। ठीक है, सो ऑल्सो दे हैव द इनपुट लाइक, ओके,
So after clicking on here, the policy registration that should be display. Okay, policy registration page should be display. Okay, add policy. So in the add policy, you can add a new policy. So all the fields are mandatory. You have to check policy name except this one. Okay, policy term must be the numeric and minimum length is 1 and max length is 2. Okay, so this is the length 1 2. अब ये जो पॉलिसी टर्म ईयर में लिखा ये हो गया 1 2. सो मिनिमम इज 1. किसी को 5 साल की चाहिए तो 5 लिखेंगे. मतलब क्या हो गया ये 1 लेंथ. ओके, ओनली 1 लेंथ. दिस इज नोन एज 1 लेंथ. और यहाँ पे 2 नंबर डाला तो हो गया 2 लेंथ. तो इसमें क्या हो गया कि न्यूमेरिक होनी चाहिए. सबसे पहली बात कैरेक्टर एक्सेप्ट नहीं होना चाहिए. और लेंथ कितनी होनी चाहिए? 1 एंड मैक्सिमम 2. बस ठीक है, मिनिमम 1 एंड मैक्सिमम 2. तो जैसे यहाँ पे लेंथ डालेंगे 50. ठीक है, 50 दैट इज ऑल्सो एक्सेप्टेबल नाउ बिकॉज दिस इज अ 2. ओके, सो दिस इज वॉट टर्म्स. एंड यू कैन चेक दिस. अगर कोई पॉलिसी की टर्म 50 ईयर्स के लिए नहीं है तो एक्सेप्ट होनी नहीं चाहिए. ओके, एक्सेप्ट होनी नहीं चाहिए. ठीक है कि नहीं? 70 साल के लिए कोई पॉलिसी अवेलेबल प्लान ही नहीं है हमारे पास, तो ये एक्सेप्ट नहीं होनी चाहिए. ओके, बट दिस इज वॉट एडमिन. ओके, एडमिन इज एडिंग दिस वैल्यू. सो एडमिन इज वेरी रिस्पॉन्सिबल फॉर एडिंग द वैल्यूज. सो एडमिन को ये पता होना चाहिए कि मैं जो पॉलिसी दे रहा हूँ कितने साल के लिए दूंगा. ओके, 21 साल के लिए, 15 साल के लिए, या 20 साल के लिए, या 10 साल के लिए. तो क्योंकि मैं प्लान ऐड कर रहा हूँ ना, मैं प्लान ऐड कर रहा हूँ, मैं एडमिन हूँ. तो अगर मैंने गलती से 50 भी डाल दिया तो मैं उसको अपडेट कर सकता हूँ. ठीक है, सो वी हैव हियर पॉलिसी मॉडिफिकेशन. मुझे पता चल गया कि यार 50 साल के लिए मुझे पॉलिसी देना अच्छी बात नहीं है, तो मेरी पॉलिसी सिर्फ 25 20 साल के लिए या 21 साल के लिए दे सकता हूँ मैं. तो इसलिए मैं जनरली फट से जाऊंगा यहाँ पे पॉलिसी मॉडिफिकेशन. डेवलपर ने दिया है मुझे ऑप्शन, तो पॉलिसी मॉडिफिकेशन पे जाओ और यहाँ पे चेंज कर लो. सो दैट देन नाउ इट कैन बी डिस्प्ले टू द यूजर्स. ओके, सो यूजर कैन व्यू द ऑल पॉलिसी डिटेल्स. ये पॉलिसी का नाम ये है और इसके टर्म जो है वो 15 साल के, 20 साल के, 21 साल के, उसके ये फीचर्स है. इफ यू वांट टू बाय देन यूजर कैन बाय. ओके, सो दिस आइटम्स इज ओनली एडेड बाय द एडमिन्स. ओके, सो पॉलिसी मस्ट बी द न्यूमेरिक. ओके, ये वैल्यू होनी चाहिए. तो 3 डिजिट वाले ऐड नहीं होने चाहिए यहाँ पे. 3 या 3 डन 4 डिजिट भी ऐड नहीं होनी चाहिए. सो फेस अमाउंट मस्ट बी न्यूमेरिक इन मिनिमम लेंथ इज 5 एंड मैक्स लेंथ इज 10. ओके, सो जो अमाउंट हम डालेंगे फेस अमाउंट, जो पॉलिसी अमाउंट है वो फिक्स, मतलब मिनिमम लेंथ इज 5 डिजिट होना चाहिए, मैक्स इज 10 डिजिट होना चाहिए. ओके, 1 2 3 4 5. सो दैट इज व्हाट 1 लाख कैन से इज थाउजेंड्स में. तो आप थाउजेंड्स की पॉलिसी निकाल सकते हो. ओके, थाउजेंड्स से लेकर 10 लाख तक. सॉरी, मैक्स लेंथ इज 10. सो उसके हिसाब से 10 काउंट करो कितना होता है तो देखो. ठीक है, सो 10 लाख होगा मैक्स और 1 करोड़ होगा वॉट यूर. सो ऑल दिस रिक्वायरमेंट आर अवेलेबल है. अकॉर्डिंग टू डैट वन वी आर गोइंग टू टेस्ट द अप्लीकेशन एज पर द रिक्वायरमेंट. ओके, वी हैव टू टेस्ट द अप्लीकेशन एज पर द रिक्वायरमेंट. अपना दिमाग नहीं लगाना है कि नहीं, नाम हमेशा इतना ही होना चाहिए, अमाउंट इतना होना चाहिए, नहीं लगाना है. वहाँ पे क्या डॉक्यूमेंट क्या है उसके हिसाब से हमको चेक करना है. ओके, अकॉर्डिंग टू डैश वन वी आर गोइंग टू राइट द टेस्ट केसेस. इसके हिसाब से हम टेस्ट केसेस लिखेंगे, उसको एग्जीक्यूट करेंगे और चेक करेंगे वेदर इट इज वर्किंग एज पर द रिक्वायरमेंट और नॉट. इफ नॉट वर्किंग देन देट इज अ बग, देन वी हैव टू रिपोर्ट अ बग. ओके, सो दिस इज वॉट एडमिन होम पेज पॉलिसीज. ओके, देन अगेन वी हैव समथिंग हियर. द इंटरेस्ट फील्ड विल बी देयर. इंटरेस्ट मस्ट बी इन द न्यूमेरिक. मिनिमम लेंथ इज 1, मैक्सिमम इज 2. बोनस पीरियड मस्ट बी न्यूमेरिक ऑल्सो. बोनस रेट मस्ट बी न्यूमेरिक, जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट देना है. समटाइम्स 10 साल के बाद अगर वो मैं हो रहा है तो अगर उसको बेनिफिट चाहिए तो कुछ 1% 1% भी वो दे सकते हैं. ओके, सो दिस इज ऑल दिस प्रिविलेजेस हैव द एडमिन. एडमिन कैन एड द पॉलिसी, ही कैन ऑल्सो मॉडिफाई द पॉलिसी. बट यू हैव टू चेक द ऑल दिस थिंग whether this policy is or adding functionality adding policy functionality working as per the client requirement or not. Okay, then once the admin is click on the modify policy details, so whatever the policy is added, okay, that should be display. Okay, जितने भी हमने अभी ये पॉलिसी डिटेल्स ऐड किए हैं वही इसको डिस्प्ले होना चाहिए पूरे के पूरे एज इट इज. ओके, देन वी कैन मॉडिफाई द पॉलिसी.
Okay, so for the modifying the policy, that should be require the all the requirement which is available in the add policy requirement. Add policy के लिए जितने requirement है वही requirement रहेंगे इसके लिए भी, मतलब ये सारे fields में space होनी चाहिए, ठीक है, everything. So he can change the name, he can change the amount, he can change anything. Okay, he can modify anything. So that is the rights for the admin. Okay, so again in the admin home page, that is how the branch. Okay, so this is what functional requirement. According to functional requirement, we write the test CSS and test scenario. We can test the application as per the requirement. Okay, so today we are going to stop here. Okay, this is FRS document. It's a sample FRS. So आपको कोई भी प्रोजेक्ट पे जैसे डेब्यूट करेंगे तो कोई भी प्रोजेक्ट का डॉक्यूमेंट रहेगा, ठीक है, तो उसमें FRS वगैरह सब कुछ डॉक्यूमेंटेशन रहेंगे, उसमें ऐसे टाइप का रिक्वायरमेंट लिख के रहेगा, एवरीथिंग. ओके, एवरीथिंग विल बी कवर्ड देयर. ओके, सो वी सीन हियर द FRS डॉक्यूमेंटेशन, राइट? सो FRS, SRS, दैट इज प्रोजेक्ट एक्सप्लेनेशन, समथिंग एडमिन के और दो तीन रोल है वो बचे हैं, वो हम नेक्स्ट क्लास में एक्सप्लेन करूंगा. और उसके बाद मैं बैंक का जो है बैंकिंग सेक्टर का डॉक्यूमेंटेशन जो प्रोजेक्ट है वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है. उसके बाद हम एक प्रोजेक्ट लेंगे ओपन कार्ट वाला, या फिर इसका मतलब है कि तीसरा प्रोजेक्ट हम लेंगे, ये हो गया इंस्टॉलेंस मैनेजमेंट सिस्टम, ये बैंक वाला भी प्रोजेक्ट हो जाएगा. उसके बाद हम तीसरा लेंगे ये ऑनलाइन शॉपिंग वाला, उसमें हम फंक्शनलिटी चेक करेंगे, एक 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 टेस्ट सिनारियोस कैसे लिखेंगे, वही बताऊंगा टेस्ट केसेस कैसे लिखेंगे उसमें.